है दुनिया का सबसे बड़ा पेपर पॉप, लेकिन क्या इसकी आवाज इस छोटे से पेपर पॉप से ज्यादा होगी? और ये देखेंगे आज हम 3 लेवल के पेपर पॉप बना के इस आवाज मीटर में टेस्ट करके। तो सबसे छोटा पेपर पॉप बनाने के लिए मैंने लिया है ओरिगेमी पेपर। तो ये रहा दुनिया का सबसे छोटा पेपर पॉप और अब इसकी आवाज चेक करते हैं 35 डेसिबल। और अब बनाते हैं इस नॉर्मल पेपर से पेपर पॉप जो बचपन में हमने फोड़ फोड़ के लोगों के कान दर्द कर दिए थे। अब इसकी आवाज चेक करते हैं 61 डेसिबल। तो इस पेपर पॉप की आवाज थी 35 डेसिबल और इस पेपर पॉप की आवाज थी 61 डेसिबल। अब देखते हैं सबसे बड़े वाले पेपर पॉप की कितनी आवाज होती है, जिसके लिए मैं लाया हूं ये बहुत बड़ा पेपर। इसको बनाना बहुत टफ होने वाला है। देखते हैं क्या ये उन दोनों से ज्यादा तेज आवाज निकाल पाएगा। 71 डेसिबल। ओ भाई